Hello students, in our today's lecture we are starting with the chapter number 6 of the financial accounting. Chapter number 5 covered in the 3 lectures, and now we are starting with the chapter number 6, that is covered under the unit number 3. Unit number 3 contained 2 chapters, 5 and 6. 5 we have completed. Now we are starting with chapter number 6, that is redemption of redeemable preference share. What do you mean by the redeemable preference share? Redeemable preference share, that means whenever the company issue the shares, it can be redeemable. That means they have to pay back amount of that issued amount to the shareholders, that is known as a redeemable preference shares. So there are certain provision of the Companies Act 2013 according to the certain rules regarding the redemption of the preference share. So we have to follow all the rules aligned with the redeemable preference share. So let's see what are the rules containing in the redeemable preference share. First and most important rule is the issue of such share should be authorized by the article of the company. In the article of the company's document, that should be mentioned that this preference share is redeemable. Then second thing is the share can be redeemed only if they are fully paid up capital. If they are a partly paid up capital, then first you have to collect for the calls and convert it into the fully paid up share, and then you can redeem your preference share. Then for the redemption of the share capital, you have a two option. Either you redeem out of the profit available for the dividend, and the second is you issue a new shares for the redemption of the preference share. So if the shares are redeemed out of the profit available for the dividend, then an account equal to nominal value of the share must be transferred from profit to capital redemption reserve account. What does that mean? Agar aap profit jo bhi available hai company ka usme se redeem kar rahe ho, तो एक अकाउंट जनरेट करना पड़ेगा, उसका नाम है कैपिटल रिडेम्पशन रिजर्व अकाउंट. और उस कितनी अमाउंट पे आप ये जनरेट कर सकते हो, तो कि नॉमिनल वैल्यू के हिसाब से. जैसे कि 100 रुपीज़ का शेयर है, तो 100 रुपीज़ इज़ अ नॉमिनल वैल्यू. सो नॉमिनल वैल्यू ऑफ शेयर के हिसाब से आपको ये प्रोविजन जनरेट करना पड़ेगा आउट ऑफ पीएनएल अकाउंट, दैट इज कैपिटल रिडेम्पशन रिजर्व अकाउंट, एंड दिस अकाउंट विल बी यूज फॉर द प्रेफरेंस शेयर रिडेम्पशन, राइट. एंड यू हैव अ सेकेंड ऑप्शन ऑल्सो, दैट इफ यू आर नॉट रिडीम आउट ऑफ फ्रेश इश्यू ऑफ द शेयर, देन एंट्रीज फॉर द फ्रेश इश्यू ऑफ द शेयर मस्ट बी मेड. अगर आपको कैपिटल रिडेम्पशन रिजर्व अकाउंट कभी बनाना है, जब आपके पास प्रॉफिट अवेलेबल हो. तो अगर आपके पास प्रॉफिट अवेलेबल नहीं है, तो आप न्यू शेयर इशू करते हो और जो भी अमाउंट है प्रेफरेंस शेयर की, उसकी अमाउंट को रिडीम करते हो. तो दो ऑप्शन है, या तो आप प्रॉफिट में से रिडीम कर सकते हो, अगर आपके पास प्रॉफिट अवेलेबल नहीं है तो आप न्यू शेयर्स इशू करोगे और पैसा जनरेट करोगे, और जो उसमें से जो भी पैसा आएगा उसमें से आप क्या कर दोगे, शेयर्स रिडीम कर दोगे. तो ये दोनों ऑप्शन है. अगर ये दोनों ऑप्शन आप अल्टरनेटिव नहीं है, ये हुआ तो ये नहीं होगा, ये हुआ तो ये नहीं होगा, ऐसा नहीं होता है. दोनों साथ में भी कर सकते हो. जैसे कि 10 लाख की अमाउंट रिडीम करनी है, बट आपके पास अवेलेबल प्रॉफिट सिर्फ 5 लाख है, राइट. सो 5 लाख का आप कैपिटल रिडेम्पशन रिजर्व अकाउंट जनरेट कर सकते हो, और बाकी के 5 लाख की अमाउंट आप न्यू शेयर इशू करके भी ले सकते हो. तो ये दोनों ऑप्शन साथ में भी चल सकते हैं, या तो सिर्फ दोनों में से एक आप रिडीम कर सकते हो. और अगर आपको कोई रिडीम करना है शेयर, तो वो डिस्काउंट पे नहीं हो सकता, सिर्फ प्रीमियम या तो एट पार वैल्यू पे हो सकता है. तो अगर आप प्रीमियम पे रिडीम कर रहे हो, तो क्या एंट्री होगी, इफ देयर आर रिडीम एट अ प्रीमियम, द अमाउंट ऑफ द प्रीमियम मस्ट बी डेबिटेड टू आइदर सिक्योरिटी प्रीमियम और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट. अगर आप प्रीमियम से रिडीम कर रहे हो, तो प्रीमियम की जो अमाउंट है वो तो या तो सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट है तो उसमें डेबिट होगी, और प्रॉफिट एंड लॉस में होगी. तो जो भी अवेलेबल होगा उसके हिसाब से रिडीम्पशन होगा, राइट. सो व्हाट आर द बेसिक
things you have to need first. Full, you have to convert it on the fully paid preference share. यानी कि preference share fully paid up होना चाहिए. अगर वो partly paid up है तो बाकी का जो call है वो आपको मंगवाना पड़ेगा, उसको fully paid up में convert करना पड़ेगा. Then and only then you can redeem. Then second point is you have to create the capital redemption reserve account from the profits. And third, if you have not enough amount, you can issue a new shares for the redemption also. Now, if you are redeeming at a premium, then the amount of the premium debited to the security premium account and the or profit and loss account. So these are the points you have to remember while redemption of the preference share, right? अब जनरल एंट्री देख लेते हैं कि जनरल एंट्री कैसे स्टार्ट करनी है. तो कौन कौन से सिचुएशन में कौन कौन सी जनरल एंट्री होगी. वी आर डूइंग द अकाउंटिंग एंट्रीज इन द कंपनीज अकाउंट. फर्स्ट जब डिसाइड होता है कि अभी हमें प्रेफरेंस शेयर रिडीम करने हैं, आपके पास दो ऑप्शन है. या तो आप प्रेफरेंस शेयर एट पार यानी कि जो भी नॉमिनल वैल्यू है उससे रिडीम कर सकते हो, या तो प्रीमियम से रिडीम कर सकते हो. डिस्काउंट पर रिडीम नहीं होते हैं. आपके पास दो ही ऑप्शन है, एट पार और एट अ प्रीमियम. सो अगर कोई भी प्रेफरेंस शेयर एट पार पर रिडीम होता है, जनरली प्रेफरेंस शेयर कैपिटल की क्रेडिट बैलेंस होती है, राइट. नाउ वी आर रिडीमिंग दैट मीन्स वी आर पेइंग बैक टू द शेयर होल्डर्स, राइट. सो व्हाट वुड बी द एंट्री? रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट टू whom we are paying? Preference shareholders account credit. We are paying to preference shareholders account. We are paying shareholders, right? There is a at par. If we are paying at a premium, then redemption of preference share capital account debit, that is nominal value, that premium on a redemption of the preference share, if we are paying the premium, debit to preference shareholders account, total amount payable to the shareholders, right? So दोनों option में से कोई एक general entry होगी. At par पे होगी तो ये वाली entry आएगी, अगर एक premium पे होगी तो ये वाली entry आएगी, right? So आपको लिखना है दोनों entries in your book. Then पहली situation है जब decide होगा तब उसकी entry होगी, respective A या B दोनों में से कोई भी. अब आएगी कि जब भी कोई provision करना होता है, जैसे कि जो जितनी भी अमाउंट पेएबल है उतनी टोटल अमाउंट की प्रोविजन करनी पड़ती, तो हमारे पास दो ऑप्शन है कि हम न्यू शेयर, अगर कंपनी ने न्यू शेयर इश्यू किए हैं और उसके रिगार्डिंग जो भी अमाउंट है वो रीपेमेंट किया है, राइट. सो व्हेन द न्यू शेयर्स आर इश्यू, या तो हम प्रॉफिट में से कैपिटल रिडेम्पशन रिजर्व अकाउंट क्रिएट करके रिडीम करें, या तो दूसरा ऑप्शन है हम न्यू शेयर इश्यू करें, या तो दोनों एक साथ में करें, ठीक है. तो एंट्री क्या होगी? बैंक अकाउंट डेबिट जस्ट बिकॉज वी आर इश्यूइंग अ न्यू शेयर. वी आर इश्यूइंग द न्यू शेयर, वी रिसीव द कैश अमाउंट, राइट. सो बैंक अकाउंट डेबिट टू शेयर कैपिटल अकाउंट एंड टू सिक्योरिटी प्रीमियम. अगर हमने शेयर्स जो न्यू इश्यू शेयर है वो भी प्रीमियम में इश्यू किए हैं तो ये प्रीमियम में अमाउंट आएगी. अगर एट पार पे किए हैं तो ये प्रीमियम की एंट्री नहीं आएगी. पहला ऑप्शन है न्यू शेयर इश्यू किए, दूसरा ऑप्शन है हमें प्रॉफिट में से रिडीम करना है. तो अगर प्रॉफिट में से रिडीम करना है तो कैपिटल रिडेम्पशन रिजर्व अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा. वो किस में से होगा? ऑब्वियसली एनी रिजर्व आर मेड आउट ऑफ पीएनएल, राइट. सो पीएनएल अकाउंट डेबिट टू कैपिटल रिडेम्पशन रिजर्व अकाउंट. इसका मतलब क्या है? जो भी आपको अमाउंट पेएबल होगा टू द शेयर होल्डर्स उतनी टोटल अमाउंट की प्रोविजन आपकी हो जानी चाहिए. या तो सिर्फ आप एक ऑप्शन सेलेक्ट करते हो या दोनों साथ में करते हो, उतनी टोटल अमाउंट की आपकी प्रोविजन हो जानी चाहिए, राइट. अगर आप प्रीमियम पे रीपे कर रहे हो तो जो भी प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन अकाउंट है वो क्लोज करके आपको सिक्योरिटी प्रीमियम में ले जाना पड़ेगा. दैट इज सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट डेबिट टू प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन ऑफ द प्रेफरेंस शेयर अकाउंट. अगर सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट नहीं है देन यू हैव टू टेकन ओवर टू द पीएनएल अकाउंट, राइट. द थ्री सिचुएशन विल बी देयर व्हेन द रिडेम्पशन इज डिसाइडेड, देन वी हैव टू मेक अ प्रोविजन एंड देन रिटर्न ऑफ द प्रीमियम ऑन द रिडेम्पशन अकाउंट. देयर इज टू ऑप्शन, आइदर यू कैन taken over to the security premium or a PNL. Now, what is the next situation?
अब डिसाइड हो गया था प्रेफरेंशियल रिडीम करना है, प्रोविजन भी बन गया, प्रीमियम ऑन द रिडेम्पशन ट्रांसफ़र भी हो गए। अब लास्ट एंट्री है हम पे ऑफ करेंगे, यानी कि हम सिर्फ जो भी अमाउंट पेएबल था वो शेयर होल्डर्स को पे कर देंगे, दैट इज प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स अकाउंट डेबिट टू बैंक अकाउंट क्रेडिट, टोटल अमाउंट इज पेएबल टू द शेयर होल्डर्स वट एवर वी आर पेइंग दैट। और यहाँ पे आपको सब में ये भी दिया गया है कि कैपिटल रिडेम्पशन रिजर्व अकाउंट है वो भी यूटिलाइज करना है फॉर बोनस शेयर, राइट। सो फुल्ली पेड बोनस शेयर भी इशू करना है जैसे ही हमने चैप्टर 5 में किया था, सेम वे से ही वो टोटल अमाउंट से हम बोनस शेयर इशू कर देंगे टू द शेयर होल्डर्स। सो कैपिटल रिडेम्पशन रिजर्व अकाउंट डेबिट टू बोनस टू शेयर होल्डर्स अकाउंट। तो ये 5 सिचुएशन है, उसके रिगार्डिंग आपको जनरल एंट्रीज करनी है, राइट। अब हम करेंगे इलस्ट्रेशन नंबर 3। जब दोनों प्रोविजन आर मेड फॉर द बोथ द सोर्सेज, यानी कि आप एक या तो पहला ऑप्शन है कि आप कैपिटल प्रॉफिट में से कैपिटल रिडेम्पशन रिजर्व अकाउंट बनाओ और बाद में रिडीम करो, और सेकेंड ऑप्शन है कि आपके आपके पास न्यू प्रॉफिट नहीं है तो न्यू शेयर्स इश्यू करोगे और रिडीम करोगे, और तीसरा ऑप्शन है दोनों साथ में। तो पहले हम सिंपली दोनों साथ में हों वैसा कर लेते हैं, जैसे कि पहले दो ऑप्शन उसमें दोनों में ये क्लब हो जाएंगे, राइट। सो हम करेंगे कि जब दोनों प्रोविजन होगी बोथ द सोर्स विद द यूजिंग ऑफ द बोथ द सोर्सेज, राइट। सो इलस्ट्रेशन नंबर 3, द अनुराधा लिमिटेड हैज़ अ 1006% रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर ऑफ ₹100 ईच फुल्ली पेड, दैट इज फुल्ली पेड। नाउ द प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट शोज द क्रेडिट बैलेंस ऑफ 70,000, कंपनी डिसाइडेड टू रिडीम अ प्रेफरेंस शेयर ऑफ फॉर दिस पर्पज, अ कंपनी इश्यू ऑफ 4,000 इक्विटी शेयर ऑफ ₹100 ईच, दिस शेयर्स आर फुली सब्सक्राइब एंड फुल अमाउंट ऑफ रिसीव, द रिडेम्पशन वॉज ड्यूली कैरिड आउट, पास द नेसेसरी जनरल एंट्रीज टू रिकॉर्ड द अबाउट ट्रांजेक्शन। अब यहाँ पे कौन कौन सी कैलकुलेशन करनी है वो देख लेते हैं फटाफट से। इलस्ट्रेशन नंबर 3 है, क्या दिया है, 1,000 rupees का प्रेफरेंस शेयर है और वो उसके पास है 100 rupees शेयर, दैट मीन्स 1,00,000 rupees का शेयर है, वो हमें प्रीमियम पे करना है, नहीं प्रीमियम पे नहीं करना है, दैट मीन्स 1,00,000 rupees पेएबल टू द शेयर होल्डर्स, राइट। आउट ऑफ दैट PNL की क्रेडिट बैलेंस है 70,000 rupees और उसमें दिया गया है कि 4,000 इक्विटी शेयर न्यू इश्यू होंगे एट 100 ईच। सो यानी कि 4,000 rupees के 100 शेयर नए इश्यू होंगे, राइट। सो कितनी अमाउंट आएगी, वो तो फुली पेड हो गए, यानी कि 400 शेयर इश्यू हुए एट ₹100, दैट मीन्स 40,000 rupees के न्यू शेयर इश्यू होंगे, हमें पे करने हैं 1,00,000 rupees, 40,000 rupees का तो अरेंजमेंट हो गया आउट ऑफ द न्यू शेयर्स, रिमेनिंग बैलेंस क्या होगी 60,000 rupees, 60,000 हम कहाँ से लेंगे, फ्रॉम द PNL, दैट इज अवेलेबल बैलेंस इज देयर। सो PNL में से हम क्रिएट करेंगे कैपिटल रिजर्व, कैपिटल रिडेम्पशन रिजर्व अकाउंट, राइट। सो हम ये दोनों सोर्सेज यूज करके रिडीम करेंगे 1,00,000 rupees टू द प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स, राइट। तो ये हमने बेसिक कैलकुलेशन की कि हमें 1,00,000 rupees पे करने हैं शेयर होल्डर्स को, उसमें से 40,000 के हम न्यू शेयर इश्यू करेंगे और बाकी के 60,000 हैं उससे हम CRR क्रिएट करके प्रोविजन बनाएंगे और पे बैक करेंगे, राइट। तो फटाफट से जनरल एंट्री कर लेते हैं, पहले मैं फॉर्मेट बना लेती हूँ जनरल एंट्री का, दैट इज पर्टिकुलर डेबिट क्रेडिट। नाउ फर्स्ट एंट्री, व्हेन द प्रेफरेंस शेयर आर रिडीम, दैट इज डिसाइडेड टू द रिडीम। नाउ फर्स्ट व्हेन वी आर डिसाइड कि प्रेफरेंस शेयर अभी रिडीम करना है, तो एंट्री क्या होगी, 6% रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट। जनरली शेयर कैपिटल की अमाउंट
क्रेडिट होती है। अब हम रिडीम कर ले हैं तो वो डेबिट होगा। किसे पेमेंट कर रहे हैं? टू प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को, टू प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स। कितने अमाउंट पे करने हैं? 1 लाख रुपीज। बींग लिखेंगे अमाउंट पेबल टू शेयर होल्डर्स। अब सेकेंड एंट्री प्रोविजन करेंगे। प्रोविजन यहाँ पे हम दोनों हिसाब से करेंगे, राइट? तो पहले हम न्यू शेयर इशू कर लेते हैं। तो अगर हम न्यू शेयर इशू करेंगे और वो भी फुली पेड अप हो जाते हैं, तो जब भी हम न्यू शेयर इशू करेंगे तो एंट्री आएगी बैंक अकाउंट डेबिट ₹40,000 टू इक्विटी शेयर कैपिटल ₹40,000। दैट इज फर्स्ट ऑप्शन। देन सेकेंड ऑप्शन इज यू हैव टू क्रिएट द CRR फ्रॉम द PNL। सो व्हाट विल बी द जनरल एंट्री? PNL अकाउंट डेबिट ऑफ ₹60,000 टू CRR अकाउंट, दैट इज कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व अकाउंट क्रेडिट ₹60,000। सो दिस आर द टू ऑप्शन और टू सोर्सेज आउट ऑफ विच वी कैन रिडीम द प्रेफरेंस शेयर। नाउ लास्ट पॉइंट, व्हेन वी आर पेड, द टोटल अमाउंट पेएबल वॉज 1 लाख, नाउ वी आर पेइंग द टोटल अमाउंट टू द शेयर होल्डर्स। सो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स अकाउंट डेबिट ₹1 लाख टू बैंक अकाउंट क्रेडिट 1 लाख। अगर शेयर्स प्रीमियम पे रिडीम होता या तो प्रीमियम पे ये वाले शेयर इशू होंगे तो प्रीमियम की भी एंट्री आएगी, बट यहाँ पे कहीं पे भी नहीं लिखा कि प्रीमियम से एंट्री हो रही है, इसलिए ये सिंपल एंट्री है इलस्ट्रेशन नंबर 3 जो हमने अभी की। दिस आर द बेसिक एंट्रीज यू हैव टू रिमेंबर। एज वेल एज वी मूव फर्दर इट विल कमिंग अ कॉम्प्लिकेटेड एंट्री विल कम, बट यू हैव टू स्टार्ट विद द बेसिक फर्स्ट, दैट इज यू नो द बेसिक एंट्रीज ऑफ द रिडेम्पशन ऑफ द प्रेफरेंस शेयर। अंडरस्टूड? थैंक यू।